William Shakespeare is indebted to one of the following sources for the subject matter of his some plays. Choose the right one from the following. Holinshed's Chronicles. William Shakespeare's 12 plays are inspired from Holinshed's Chronicles. When the assault was intended the city is a sonnet written by. This sonnet is written by John Milton. Poetic justice was a term coined by Thomas Rymer. Period between 1700 to 1745 in English literature is called the Augustan Age. Who has said it? One impulse from a vernal wood may teach you more of man, of moral evil and of good, than all the sages can. This statement is from a poem of William Wordsworth. Arnold's celebrated poem, The Scholar Gypsy, is based on an old legend narrated by Glanville in The Vanity of Dogmatizing, in which of his poem did Nisim Ezekiel talk about love and sex? 60 poems. Faulkner's Sound and the Fury was published in 1929. Few people know that the climate of Shimla is better than Srinagar. In this sentence, the portion that contains an error is option number C, because when something is compared to the something of some other thing is used generally than that of or those of according to being singular or plural number. So the correct option is here C. There should be complete sentence. Few people know that the climate of Shimla is better than that of Srinagar. Which of the following words is the antonym of the word auspicious? Auspicious means shubh, and this is the antonym of option number C, omnious, manhoos or apshakun. What is the meaning of incongruous? Incongruous means illogical. That is kutarkik. And here the correct answer is option number C, absurd. Absurd ka shabdik arth hota hai vivek shunya. Isliye incongruous aur absurd synonyms hain. Carborate. Carborate. Here the carborate is given here. The correct spelling we have to know. The correct spelling is option number D, carborate. CORROBORATE. Next to but necessarily touching is called adjacent. That is just next to something. मतलब सटा हुआ, किसी चीज से सटा हुआ कहलाता है adjacent. Fill in the blank in the following sentence with correct preposition. My friend came all the way from Kathmandu to congratulate me. Preposition भरनी है. Congratulate के साथ हमेशा preposition on का प्रयोग होता है. Congratulate me on my success. With a high hand means this is an idiom and it means in a dictatorial way. मेरे हाई हैंड का मतलब होता है कड़ाई से, यानी सख्ती से पेश आना. इसलिए सही जवाब है नंबर बी, इन ए डिक्टोरियल वे. फाइंड आउट द करेक्ट सेंटेंस. ही इज रिच एनफ टू स्टार्व. ही इज टू रिच टू स्टार्व. ही इज टू रिच नॉट टू स्टार्व. नन ऑफ दीज. हियर द करेक्ट ऑप्शन इज नंबर बी, ही इज टू रिच
to starve. The kidnapper said, "If you do not pay the ransom, we'll kill the boy." इस सेंटेंस का इनडायरेक्ट स्पीच लिखना है. पहले सेंटेंस में देखते हैं, द किडनैपर्स थ्रेटेंड टू किल द बॉय इफ दे मीन्स द पेरेंट्स ऑफ द चाइल्ड और द बॉय दे डिड नॉट पे द रैंसम. यहाँ सही जवाब ए हो सकता है. बी वाला देखते हैं, द किडनैपर्स सेड दैट इफ दे पेड नॉट. हियर द इनकरेक्शन इज बिकॉज negative word not is used just after the verb. The kidnapper said to them. जब said के बाद object होता है तो said to told में पहले से ही बदल जाता है, इसलिए यहां पर indirect speech में said to नहीं आता है. said एक intransitive verb होने की वजह से told आ सकता था, लेकिन टोल्ड के साथ दो ऑब्जेक्ट की आवश्यकता होती है और टोल्ड यहाँ पर नहीं किया गया. द किडनैपर्स थ्रेटेंड दैट इफ द पेरेंट्स ऑफ द बॉय डिड नॉट पे द रैंसम द बॉय विल बी किल्ड. नंबर डी ऑप्शन भी सही हो सकता था, लेकिन अंतिम भाग में विल का प्रयोग कर दिया गया है और विल का प्रयोग इनडायरेक्ट स्पीच में नहीं होगा, क्योंकि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस की है, इसलिए विल के स्थान पर वुड होना चाहिए. इसलिए हमारा बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी. सी इज इनकरेक्ट, सॉरी सी इज इनकरेक्ट आंसर. द करेक्ट आंसर इज नंबर ए. हियर इट इज रिटन इनकरेक्ट ऑप्शन सी, गलत आंसर दिया गया है. सही जवाब ए वाला है. इन द ओल्ड पर्शियन स्टोरीज ट्यूरन द लैंड ऑफ डार्कनेस इज अपोज टू आयरन द लैंड ऑफ लाइट. द करेक्टली पंक्चुएटेड वर्जन इज हियर नंबर बी. इन द ओल्ड पर्शियन स्टोरीज ट्यूरन द लैंड ऑफ डार्कनेस इज अपोज टू ईरान द लैंड ऑफ लाइट. बी ऑप्शन में दिखाई पड़ रहा है कि फुल स्टॉप लगा हुआ है, इसलिए बी ऑप्शन शायद गलत होना चाहिए. ए वाला देखते हैं, इन द ओल्ड पर्शियन स्टोरीज ट्यूरन द लैंड ऑफ डार्कनेस इज अपोज टू ईरान द लैंड ऑफ लाइट. नंबर सी, इन द ओल्ड पर्शियन स्टोरीज ट्यूरन द लैंड ऑफ डार्कनेस इज अपोज टू ईरान द लैंड ऑफ लाइट. सी सही जवाब लग रहा है. डी वाला देखते हैं, इन द ओल्ड पर्शियन स्टोरीज ट्यूरन द लैंड ऑफ डार्कनेस इज अपोज टू ईरान द लैंड ऑफ लाइट. सही जवाब यहाँ पर सी है, क्योंकि एक फ्रेज आया हुआ है इन द ओल्ड पर्शियन स्टोरीज, उसके बाद कामा लगेगा, ट्यूरन के बाद में ट्यूरन के बाद में एडवर्बियल फ्रेज का प्रयोग होगा, यानी फ्रेज न पोजिशन लगेगा, जिसके बाद में कामा का प्रयोग होना चाहिए, तो कामा लगा हुआ है, और लास्ट में ईरान के बाद एडवर्बियल फ्रेज आएगा, उसके बाद भी कामा का प्रयोग हुआ है. इसलिए सही जवाब यहाँ पर सी है, ना कि बी. द एडजेक्टिव फॉर्म ऑफ बोस्ट इज, बोस्ट का सही शब्द एडजेक्टिव के रूप में आता है बोस्टफुल. सो सही जवाब है बी. वर्स लिब्रे इज इन लिटरेरी टर्म्स इट इज नोन एज ओपन फॉर्म ऑफ पोएटिक. ऑफेलिया इज द बिलव्ड ऑफ हैमलेट. मिल्टन वाज अपॉइंटेड टू द पोजिशन ऑफ लैटिन सेक्रेटरी टू क्रॉमवेल्स गवर्नमेंट चीफली ड्यू टू हिज वर्क ऑन द टेन्योर ऑफ किंग्स एंड मजिस्ट्रेट्स. ए वायलेट ऑफ मोसी स्टोन हाफ हिडन फ्रॉम द आई. दिस इज द कोटेशन फ्रॉम लूसी पोएम्स. विच ऑफ हिज ओन बुक्स डिड चार्ल्स डिकेंस कंसीडर टू बी हिज बेस्ट वर्क. इट इज डेविड कॉपरफील्ड. I deal with all periods, but I never study any period but present. Who said this? This statement is spoken by G.B. Shaw. Option number C. Who is the author of the poem Enterprise? Nassim Ezekiel. Correct answer is number B. Which part of the United States has been written about in Faulkner's fiction,
Number B, the Southern. Most politicians are now interested in feathering their own pockets. यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, ए बी और सी. ए ऑप्शन में है मोस्ट पॉलिटिशियंस आर नाउ, इसमें कोई कमी नहीं है, इंटरेस्टेड इन फेदरिंग. इंटरेस्ट के साथ प्रीपोजिशन इन आती है, वो भी सही लिखी है. लेकिन फेदर इन वंस कैप, फेदर देयर हिज वंस कैप का प्रयोग होता है, ना कि पॉकेट का प्रयोग होता है. और इस सेंटेंस में नंबर सी ऑप्शन में पॉकेट का प्रयोग हुआ है, इसलिए गलत है. यहाँ फेदरिंग देयर ओन नेस्ट का प्रयोग होना चाहिए. अनबियास्ड मीन्स निष्पक्ष, और इसका अपोजिट लिखना है, विलोम लिखना है, और सही जवाब है यहां प्रेजुडिस्ड. चूज द करेक्ट मीनिंग ऑफ द वर्ड डिस्पोर्ट. द करेक्ट मीनिंग इन दैट इज वी हैव टू फाइंड आउट द सिनोनिम ऑफ डिस्पोर्ट. डिस्पोर्ट मीन्स द प्लेथिंग आर इन द मूड ऑफ प्लेइंग. सो द करेक्ट आंसर इज अम्यूज, दैट इज मनोरंजन करना. यहाँ पर सही स्पेलिंग बतानी, कैंसल्ड की सही स्पेलिंग होती है सी ए एन सी ई एल एल ई डी. तो सही जवाब है नंबर सी. वन हु ईट्स एवरीथिंग इज कॉल्ड ओमनिवोरस. हर्बीवोरस वो होते हैं जो वनस्पतियां खाते हैं. फिल इन द गैप विद एन अप्रोप्रिएट वर्ड. आई एम बैडली इन नीड ऑफ. मेक हे वाइल द सन शाइंस, हिंदी में कहावत है जिसका मतलब होता है कि लोहा गर्म हो चोट मार देनी चाहिए. द वर्ड इनवेड हैज द नाउन फॉर्म. इनवेड मीन्स होता है आक्रमण करना, और इसका नाउन फॉर्म होता है इन्वेशन. पॉइंट आउट द फिगर ऑफ स्पीच इन द फॉलोइंग. लिटिल सारो सिट एंड वीप. इस सेंटेंस में फिगर ऑफ स्पीच बताना है, तो लिटिल सारो सिट इन एंड वीप. सारो एक अब्स्ट्रैक्ट नाउन है, और इसको सिट और वीप शब्द यूज किया गया है जो एक पर्सन ही कर सकता है, इसलिए पर्सोनिफिकेशन फिगर ऑफ स्पीच होगा. व्हाट कैन बी द बेस्ट एक्सप्लेनेशन फॉर द कैरेक्टर ऑफ जॉन फॉलस्टाफ इन शेक्सपियर्स हेनरी फोर्थ. जॉन फॉलस्टाफ इज ए कैरिकेचर. इन विच प्ले ऑफ शेक्सपियर डू द कैरेक्टर्स वॉल्टिमैंड एंड कॉर्नेलस अपियर. दे अपियर इन हैमलेट. टू हिच कैरेक्टर इन शेक्सपियर्स हैमलेट डज द फॉलोइंग डिस्क्रिप्शन अप्लाई. द टेडियस वाइजेकर हु मेडल्स हिज ओन वे टू हिज डूम. हैमलेट. द रेस्ट इज साइलेंस. दीज आर द लास्ट वर्ड्स ऑफ हैमलेट बिफोर हिज डेथ इन शेक्सपियर्स विच प्ले. हैमलेट. The literary form of commerce is, it is a kind of mask. Nothing is here for tears, nothing to wail or knock the breast, no weakness, no contempt, dispraise or blame, nothing but well and fair. And what may quiet us in death so noble. Where from these lines taken? These lines are taken from Samson Agonistes of John Milton. Which one was Milton's favorite? Milton's favorite was Paradise Lost. Theme of Areopagitica is the freedom of press. When was Paradise Lost published? The Paradise Lost was published in 1667, but it was completed in 1665. The term essay is a derivative of the French root essai, which means to try. Who has written the essay The Old Ventures of the Inner Temple? Charles Lamb. Who said the poet is a man speaking to a man? William Wordsworth. The romantic poetry is a revival of classicism. The Lake District in England is associated with William Wordsworth. Which novel throw light on the miseries of poor orphan children? A. Charles Dickens. What's the unique quality of Dickens' humor? It blends humor and with pathos.
Who regarded poetry as a criticism of life? Matthew Arnold. Which of the following is not by Dickens? Old Fortunates, The Cricket on the Hearth, The Old Curiosity Shop, Barnaby Rouge. All these the first of the three, four options are written by Dickens, but the option number four, The Old Fortunates, is not written by Charles Dickens. Which of the following is not correctly matched? Thomas Gradgrind, Hard Times, Richard Carstone, Bleak House, Ada Clare, Bleak House, Abel Magwitch, Oliver Twist. Here, option number D is mismatched. When was John Galsworthy awarded Nobel Prize for Literature? 1933, 1932, 1930, 1929. He was awarded in 1932. Which novel of Galsworthy is considered to be masterpiece? The Pigeon, Flowering Wilderness, Island Farces, Indian Summer of Foresight. The correct answer is number D, Indian Summer of Foresight. Which drama of Galsworthy deals with the conflict between capitalist and labor? And it is option number A, Strife. Which is Galsworthy's first play? Silver Box. The Dark Flower by John Galsworthy is a love novel. How many books did Mulk Raj Anand publish before 1935? Five books. In India by Nissim Ezekiel depicts the relationship between literature and environment. Kamala Das poetry can be best described as confessional. Shakespeare's Antony and Cleopatra is a Roman play. The central theme of Nissim Ezekiel's work is social reform. Walt Whitman is known as a poet of democracy. Which of the following poets was the opinion that art, like trees and shrubs, had a natural growth? Walt Whitman. The residents are protesting against the move to set up an abattoir in their campus. In this sentence, abattoir is used for something given here, option 4. And it is used for a slaughterhouse, Buchadkhana. The jailer is a person in charge of a jailer has also spelling J-A-I-L-O-R, and it is also known as G-A-O-L-E-R, and it is used for the person who takes care of prison and prisoners. The patient has been described an emetic drug. Emetic is a medicine that induces vomiting. What are desserts? Desserts एक प्रकार की मिठाई होती है जो खाना खाने के बाद खाई जाती है, जैसे pudding. What is euphony? Euphony is a pleasant sound. Cacophony is the opposite of euphony. Cacophony is called an unpleasant sound. Choose the correct meaning of the given word, craven. The correct meaning of the given word is cowardly, means kayartapod. Bonhomie means good nature. The word terrain means a tract of land. Minority aspirations cannot forever be kept in check with the gun. जब भी कोई कार किसी instrument से किया जाता है तो preposition with लगती है. Bob can run 100 meters in about 20 minutes. It is a translation of Horace R's Poetica. Put in the correct preposition. We had heard of it during our meeting.
You must account to the manager for the money you used. Which sentence is correct? I am born in India. I am born at India. I was born in India. I was born at India. ये सेंटेंस हमेशा पैसिव वॉइस में, बॉर्न वर्ब हमेशा पैसिव वॉइस में ही पहुंचती है, तो पैसिव वॉइस में तो होती है, साथ साथ पास्ट इनडेफिनिट टेंस में भी जाता है सेंटेंस, और पास्ट इनडेफिनिट टेंस का जब पैसिव करेंगे तो वाज या वर्ब का प्रयोग किया जाएगा, इसलिए सही ऑप्शन है नंबर सी। और नंबर डी में भी आई वाज दिया है लेकिन प्री पर्सन वाज के साथ में गलती हुई हुई है, या इन प्री पर्सन लगनी चाहिए। फाइंड द करेक्ट सेंटेंस। मैनी ए मैन वॉन्ट्स टू बी रिच ओवरनाइट। मैनी ए के साथ नाउन और वर्ब दोनों ही सिंगुलर नंबर के प्रयोग किए जाते हैं जो पहले ऑप्शन में दिए गए हैं। सेकेंड ऑप्शन मैनी ए के साथ में मैन का प्रयोग हुआ है इसलिए गलत है। तीसरे ऑप्शन में भी यही हुआ है मैनी ए मैन, जबकि ये गलत है, सही आंसर ए होना चाहिए। विच सेंटेंस इज करेक्ट। टॉम इज एल्डर देन हिज फ्रेंड। एल्डर इज यूज्ड फॉर पर्संस एंड ऑन बीइंग द मेंबर्स ऑफ द सेम फैमिली एंड प्रीपोजिशन टू इज आल्सो यूज्ड आफ्टर एल्डर। मतलब एल्डर का प्रयोग एक ही परिवार के सदस्यों के लिए किया जाता है और इसके साथ साथ प्रीपोजिशन टू आती है, फिर फ्रेंड के लिए तो एल्डर का प्रयोग तो नहीं होगा। माई ओल्डर ब्रदर इज रिस्पेक्टेड बाई ऑल। यहाँ पर ब्रदर एक ही परिवार का सदस्य है इसलिए यहाँ पर ओल्डर गलत है, यहाँ पर एल्डर का प्रयोग होना चाहिए था, इसलिए बी ऑप्शन भी गलत है। माई ब्रदर इज एल्डर देन मी। एल्डर तो सही है लेकिन ब्रदर होने की वजह से एल्डर सही है लेकिन एल्डर के साथ प्रीपोजिशन टू लगनी चाहिए। रवि इज ओल्डर देन हिज फ्रेंड, तो यहाँ सही जवाब है नंबर डी, क्योंकि फ्रेंड परिवार का सदस्य नहीं है और इसलिए ओल्डर का प्रयोग हुआ है और ओल्डर के साथ में देन आता है। इन विच ऑफ द सेंटेंस एबव इज यूज्ड एज एडवर्ब। द मोरल लाइज एबव द सिविल। एनालाइज द एबव सेंटेंस। आवर ब्लेसिंग कम फ्रॉम एबव। द हेवेंस आर एबव। ऊपर के तीनों सेंटेंस में एबव का प्रयोग प्रीपोजिशन के रूप में हुआ है लेकिन डी ऑप्शन में सही जवाब है एबव, क्योंकि एबव का प्रयोग एक एडवर्ब के रूप में हुआ है। Which sentence correct grammatically? I and you have done it. यदि एक ही सेंटेंस दो या तीनों पर्सन एक साथ आते हैं तो क्रम होता है पहले सेकेंड पर्सन, फिर थर्ड पर्सन और उसके बाद फर्स्ट पर्सन, लेकिन इसमें फर्स्ट पर्सन पहले दिया, सेकेंड पर्सन बाद में दिया, इसलिए ऑप्शन गलत है। सेकेंड सेंटेंस देखते हैं। ही एंड यू वेंट देयर। इस सेंटेंस में भी पहले सेकेंड थर्ड पर्सन आया बाद में सेकेंड पर्सन, जबकि क्रम होता है पहले सेकेंड फिर थर्ड फिर फर्स्ट होता है, इसलिए बी ऑप्शन गलत है। आई एंड ही लाइक्ड इट। इस सेंटेंस में भी फर्स्ट और सेकेंड पर्सन का क्रम सही नहीं है, पहले सेकेंड फिर थर्ड फिर फर्स्ट, और सही जवाब है यहाँ पर डी, सेकेंड थर्ड और फर्स्ट पर्सन क्रम से लगे। एसाइड मीन्स इज ए शॉर्ट ड्रामेटिक मोनोलॉग। मीन्स बाय द साइड ऑफ। इज ए पोएम कंसिस्टिंग ऑफ इरेगुलर लाइन्स। इज ए शॉर्ट स्पीच नॉट सपोज टू बी हर्ड बाई अदर करेक्टर्स ऑन द स्टेज ऑन द आर द ऑडियंस। सो सही जवाब है नंबर डी, यहाँ ए नंबर गलत दिया है, सही जवाब है यहाँ पर डी है। प्री वर्स इज ए पोएट्री कन्फॉर्मिंग टू नो रेगुलर मीटर। एफोरिज्म इज ए स्टेटमेंट कंडेंसिंग मच विजडम इन फ्यू वर्ड्स। ऑप्शन ए देखते हैं। मीन्स ए लिविंग बींग एबिलिटी टू सर्वाइव बोथ ऑन लैंड एंड वाटर। यहाँ सही जवाब है नंबर बी, इज ए स्टेटमेंट कंडेंसिंग मच विजडम इन ए फ्यू वर्ड्स। सिजोरा इज ए ब्रेक इन ए लाइन, जिसको हिंदी में कहा जाता है टेक। एन एपिक इज ऑब्जेक्टिव। शेक्सपियर वॉज नॉट ऑफ एन एज बट फॉर ऑल टाइम वॉज अटर्ड बाई बेन जॉनसन। फ्रॉम वेयर दीज लाइन्स हैव बीन टेकन एंड हु इज द स्पीकर। वी आर सच स्टप्स एज ड्रीम्स आर मेड ऑन एंड अवर लिटिल लाइफ इज राउंडेड विद स्लीप।
This statement is spoken by Prospero in the play Tempest. Who is the author of the line, "Tigers are trapped in player's hide," about Shakespeare? Robert Greene. It is believed that Shakespeare was found guilty of deer poaching in the garden of Thomas Lucy. Which drama of Shakespeare was not included in the first folio of 1623 by Heming and Condale? Pericles. John Keats died of consumption. Biographia Literaria was written by St. Coleridge. In which year did Wordsworth add his preface to the Lyrical Ballads? 1800. Who wrote Tales from Shakespeare? Charles Lamb and Mary Lamb, both. In which poem of Keats does the following line occur? A thing of beauty is a joy forever. Endymion. Sardar Sartus is a thought-provoking work of Carlyle. Who of the following poets belongs to the Flacy School of Poetry? D.G. Rossetti. For the last 30 years of his life, Thomas Hardy did not write plays. Novels. Robert Browning's poetry is optimistic. The Wasteland by T.S. Eliot is a poem of 430 lines. His story seems to be devoid ke saath preposition of aati, isliye sahi jawab B hai. Such remarks are certainly derogatory to your reputation. We ate dinner at the Park Hotel yesterday. Sahi jawab B. He is repairing his car with a view to selling. Yahan sahi jawab hai number B. With a view to एक phrase होता है और जिसमें to preposition बन जाती है. Preposition कोई सी भी हो उसके बाद हमेशा gerund का प्रयोग किया जाता है. अगर to verb को infinitive बनाता तो first form आती, लेकिन to स्वयं एक preposition है. Choose the correct word for the blanks. Question number from 71 to 72. Sorry, here it is only question number 71. The boy returned to his village. हमें भरना है यहाँ पर preposition shall, will, was, sent. सही जवाब रहेगा will. The boy third person में इसलिए shall नहीं आएगा. और बाज के साथ में ing फॉर्म आती है. सेंट में भी वही समस्या है कि द बॉय थर्ड पर्सन का है, इसलिए सेल का भी प्रयोग नहीं होगा. सही जवाब रहेगा बी. कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंस विद मोस्ट अप्रोप्रिएट चॉइस. बट आई द टिकट बाई 4 o'clock टुमारो. बाइक लगा करके फ्यूचर टाइम अगर दिया जाता है तो सेंटेंस हमेशा फ्यूचर परफेक्ट टेंस में बनता है. तो सही जवाब यहां पर है ए, विल है बॉट. यहां पर बी ऑप्शन गलत दिया है. विच ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंसेस इज करेक्ट. टेल मी वेयर डू यू लिव. वेयर का प्रयोग कंजंक्शन के रूप में होगा. जब वेयर का प्रयोग कंजंक्शन के रूप में होगा तो वेयर के बाद हेल्पिंग और नहीं आएगी, बल्कि सीधे सीधे सब्जेक्ट आएगा. तो पहला सेंटेंस गलत है. सेकेंड सेंटेंस में देखते हैं, टेल मी वेयर यू लिव. इस सेंटेंस में वेयर कंजंक्शन ग्रुप में हुआ है और इसके तुरंत बाद में सब्जेक्ट का प्रयोग हुआ है और लास्ट में क्वेश्चन मार्क गलत प्रिंट हुआ है. सॉरी, बी वाला ऑप्शन भी गलत है क्योंकि लास्ट में क्वेश्चन मार्क नहीं आना चाहिए लेकिन छपा हुआ है. लेकिन सही जवाब इस प्रकार से मिल रहा है, नंबर डी, टेल मी वेयर यू लिव. इसका सही जवाब नंबर डी है, ना कि ए और बी भी नहीं है क्योंकि लास्ट में क्वेश्चन मार्क लिखा हुआ है. चूज द बेस्ट फ्रॉम ऑर्डर द 4 ऑप्शंस इन द फॉलोइंग जंबल्ड अप सेंटेंस. ऑफ देयर पैशंस इज ए नॉलेज, नॉलेज ऑफ मैनकाइंड. तो यहां सही सेंटेंस क्या होना चाहिए? नॉलेज ऑफ मैनकाइंड इज ए नॉलेज ऑफ देयर पैशन. यानी क्रम है हमारा तीसरा, चौथा, दूसरा, पहला. तो सही जवाब इस प्रकार से मिल रहा है, नंबर बी में.
Which of the following sentences has a transitive verb? A dog runs very fast. Run intransitive verb है. Transitive और intransitive verb हम पता कर सकते हैं. क्रिया में प्रश्न करते हैं किसे, किसको और क्या. यदि आंसर मिलता है तो वर्ब ट्रांसटिव होती है, अगर आंसर नहीं मिलता है तो वर्ब इंट्रांसटिव होती है. जैसे पहले सेंटेंस में अगर हम किसे, किसको, क्या का प्रश्न करेंगे तो हमें कोई जवाब नहीं मिलेगा, इसलिए रन वर्ब इंट्रांसटिव है. सेकंड सेंटेंस देखते हैं. नो वन कैन स्पीक फ्रेंच. स्पीक मतलब बोलना, क्या बोलना यानी फ्रेंच भाषा. तो यहाँ पर क्या से आंसर मिल रहा है तो सही जवाब यहाँ पर बी हो जाएगा. कंप्लीट द सेंटेंस विद द सुटेबल नाउन क्लास. द पुलिस मस्ट नो वेयर ही इज लिविंग भरा जाएगा. सही आंसर ए. द मर्मरस हॉन्ट ऑफ फ्लाइज ऑन समर ईव्स. द फिगर ऑफ स्पीच इज ऑनवर्ड पोइया. ओ फेम इफ आई वर टुक डिलाइट इन द प्रेजेस. द फिगर ऑफ स्पीच इज अपोस्ट्रॉफी. वॉट इज एसाइड. ऑप्शन नंबर ए में दिया है एड्रेस्ड इन वर्ड्स दैट द अदर एक्टर्स आर नॉट सपोज टू हियर. यही सही जवाब होना चाहिए, फिर भी बी ऑप्शन देखते हैं. एड्रेस्ड इन वर्ड्स दैट द अदर एक्टर्स आर सपोज टू हियर. एसाइड का मतलब एक तरफ होता है जिसमें व्यक्ति एक तरफ अकेले में बात करता है. तो यहाँ सही आंसर ए है न कि बी वाला. व्हाट इज सोलिलॉक्वी. एसाइड और सोलिलॉक्वी लगभग एक ही तरह के होते हैं. एसाइड में व्यक्ति अपने आप से बात करता है, लेकिन सोलिलॉक्वी में व्यक्ति अपने मन में ही सोचता है. एन एक्टर सीक्रेट थॉट अटर्ड अलाउड. तो सही जवाब है नंबर ए. द एल्केमिस्ट इज ए. इट इज ए काइंड ऑफ कॉमेडी एंड एल्केमिस्ट इज रिटन बाय बेन जॉनसन. When was the first complete collection of Shakespeare's plays known as the first folio published in 1623? Which of the following plays is not by Shakespeare? Edward II. सही जवाब है बी, क्योंकि Much Ado About Nothing, A Midsummer Night's Dream, King Henry IV ये सभी विलियम शेक्सपियर के द्वारा लिखे गए हैं. Who revised King Lear so that Cordelia could marry Edgar at the end? Noam Tate. Stratford on Avon is the place where Shakespeare was born. Where is it located? Stratford on Avon is located in Warwickshire. All the words stage and all the men and women merely players. Who speaks these lines? These lines are spoken by Jacks in As You Like It, written by William Shakespeare. Although this play is written by William Shakespeare, but if we would like to see as a character and in characterization, we find that Jacks is the speaker of these statements. Thank you.